हेलो गाइस, वाओ। और देखो हल्क यहाँ पे बिल्कुल सो रहा है। और वाओ, मंकी देखो गाइस बिल्कुल गाड़ी के छत पे क्या कर रहे हैं वहाँ पे। और हल्क भैया आ जाओ आ जाओ आ जाओ। और देखो एक एनिमल को यहाँ पे कैद कर लिया बिल्कुल गाड़ी ने। चलो चलो चलो, इसको निकालना होगा, इसको हेल्प करना होगा। हल्क आ जाओ आ जाओ आ जाओ। और मंकी तुम थोड़ा यहाँ पे आ जाओ और दिखाओ दिखाओ अपना काला जादू। चलो चलो चलो, स्टार्ट कर दो। और हल्क निकालो इसको, जल्दी जल्दी निकालो। वो फो वाओ, देखो गाइस, वो फो वेरी नाइस। देखो मंकी कैसे घूम रहा है अकेले में। चलो चलो चलो, फिर से ट्राई करो। वाओ, और यहाँ पे देखो स्पाइडरमैन फ्रॉग को मार रहा है। वाओ देखो, बहुत ही बढ़िया है गाइस। और स्पाइडरमैन देखो फ्रॉग बिल्कुल गन को पकड़ के रखा है। ओ छोड़ो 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 उसको। वाओ, छोड़ दिया फाइनली। देखो गाइस, और फ्रॉक को छोड़ना होगा यहाँ से। देखो वाओ, बहुत ही बड़ा फ्रॉक है। और ये वाले फ्रॉक को हम छोड़ देंगे और देखेंगे ये कैसे भागता है। वाओ देखो कैसे भाग रहा है फ्रॉक। और देखो वाओ, वेरी नाइस। और चलो चलो चलो, और देखो कैसे अपना। वाओ, हल्क देखो यहाँ पे क्या कर रहा है बिल्कुल। और हल्क अपना गन लेके बिल्कुल रेडी है। वाह गाइस, चलो चलो चलो, हल्क भैया आ जाओ आ जाओ आ जाओ। और यहाँ पे देखो जो क्यूट सा एनिमल है। वाह गाइस, और देखो यहाँ पे एलिफेंट, लायन। वाह फाइनली देखो ये एलिफेंट तो खींच रहा है इतना सब कुछ को। वाह देखो, एक जिप्सी और एक वॉल्वो बास को खींच रहा है। ये दो एलिफेंट बहुत ही ताकतवर एलिफेंट। ओह नो नो नो, पीछे क्यों जा रहे हो? वो हो देखो दो एलिफेंट बिल्कुल डर गया, स्पाइडरमैन को देख के बिल्कुल डर गया। और देखो हल्क, इसको उतारो। चलो ये वाला लायन को उतारो। चलो चलो चलो। और एलिफेंट देखो डर गया बिल्कुल बहुत ही। वाह गाइस देखो एलिफेंट भाग रहा है। और वाह यहाँ पे देखो बेबी यहाँ पे क्या कर रहा है, बैठे टकला। इसको चलो चलो चलो, ये वाला टोपी तुम्हारा है। चलो पहले टोपी पहन लो, उसके बाद बात करेंगे तुम्हारे साथ। और यहाँ पे देखो कैक्टस बेबी को दिख रहा है, बहुत ही प्यारा सा कैक्टस है गाइस। और चलो चलो चलो, ये वाले कैक्टस को बेबी के सामने छोड़ते हैं। और उसके बाद देखो चलो कैक्टस अपना स्टाइल में डांस करना स्टार्ट कर दो। चलो वाह, वेरी नाइस गाइस। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो। चलो चलो चलो, और कैक्टस अपना डांस तुम करते रहो। वेरी नाइस। वाह गाइस देखो अमेजिंग है ना। और बेबी वो बिल्कुल देखो ड्रैगन यहाँ पे मोटू को कैद कर लिया। और छोड़ो इसको, छोड़ो मोटू को, छोड़ो ये मर जाएगा। चलो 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 मोटू, तुम आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ऊपर आ जाओ। वो नो, चलो कुछ तो नहीं हुआ ना मोटू को। चलो मोटू बिल्कुल सेफ है। और ड्रैगन को छोड़ना होगा अभी गाइस। देखो ये तो बहुत ही खतरनाक ड्रैगन है गाइस। चलो इसको छोड़ दिया फाइनली। देखो ओ नो, ये कहाँ जा रहा है, इसको रोको। वाह देखो कहाँ भाग गया। ओ नो, बिल्कुल रोड पे भी आ गया ड्रैगन। सुपर्ब गाइस देखो। और यहाँ से भागो। और हल्क भी आ गया यहाँ पे फाइनली स्कूटी लेके। चलो अभी देखो सबक सिखाना होगा ड्रैगन का। हल्क आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी आ जाओ और ड्रैगन को मारो। ओ नो, देखो ड्रैगन भाग रहा है, इसको रोको। हल्क आ जाओ आ जाओ आ जाओ, और इसके ऊपर बैठ जाओ। ओ हो देखो, और ड्रैगन फिर से बैठ जाओ। ओ नो, देखो फिर से ड्रैगन भाग गया। वाह, ओ नो, ड्रैगन बिल्कुल गुस्से में लग रहा है, इसको मारो ड्रैगन मारो। वाह वेरी नाइस। चलो चलो चलो, देखो फाइट करते रहो तुम दोनों। ड्रैगन को बिल्कुल गिरा दिया वहाँ पे। वाह गाइस देखो यहाँ पे एलिफेंट बिल्कुल ये सब गाड़ी को यहाँ पे पलट दिया। चलो चलो चलो, पहले एलिफेंट आ जाओ आ जाओ आ जाओ, क्यों कर रहे हो ये सब, इसको छोड़ो छोड़ो छोड़ो। और साइड कर दिया पहले। देखो गाइस देखो इंडियन पोस्ट वाले ट्रक को भी ये पलट दिया एलिफेंट ने। कितना खतरनाक एलिफेंट है। और जेसीबी बिल्कुल यहाँ पे रेडी है। सो चलो गाइस, अभी हम ये वाले ट्रक को पहले सीधा कर देते हैं। चलो चलो चलो, धीरे से सीधा करना होगा इसको। वाह देखो जेसीबी अपना काम कर रहा है अच्छे से, बहुत ही प्यारा है। चलो वाह। और गाइस देखो एम्बुलेंस को भी पलट दिया एलिफेंट ने, बहुत ही खतरनाक है। और चलो जेसीबी अपना धीरे धीरे नहीं हुआ। चलो चलो चलो, इसको धीरे धीरे ठीक करो। ओ हो वंस मोर ट्राई करो जेसीबी अपना काम। वाह फाइनली मिशन सक्सेस। और चलो एक सीएनजी ऑटो भी है गाइस, इसको भी सीधा करना होगा। जेसीबी ओ नो, फिर से ट्राई करो। वाह, ट्राई वंस मोर जेसीबी। वाह वेरी नाइस। इसको फाइनली जेसीबी ने। वाह देखो ये वाला ट्रक तो भाग गया गाइस। और नेक्स्ट में देखो एम्बुलेंस है। सो ये वाला एम्बुलेंस देखो कैसे भाग जाएगा अभी। वाह वेरी नाइस। देखो गाइस एम्बुलेंस बहुत ही प्यारा था। और ये सीएनजी ऑटो रिक्शा, इसको देखो ये भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। चलो इसको भी छोड़ देंगे। वाह देखो कैसे भाग गया, लेकिन फिर से आ गया यहाँ पे बेबी। वाह गाइस देखो अमेजिंग।
चलो चलो चलो, ये वाला टोपी तुम्हारा लेके चलो कैक्टस को पहने देते हैं। वाह, ये देखो कैक्टस अभी डांस करेगा। चलो कैक्टस अपना डांस स्टार्ट कर दो। वाह वेरी नाइस, फिर से स्टार्ट करो। चलो चलो चलो, वो हो